हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज है अमनौर पार्क में और अमनौर पार्क को आपको व्यू दिखाते हैं किस तरह से अमनौर पार्क हो गया है। पहले कैसा था अब कैसा हो गया है। तो दोस्तों बने रहे वीडियो के एंड तक और आप लोगों को चलिए दिखाते हैं वीडियो अमनौर पार्क का। तो दोस्तों आप लोग अमनौर पार्क का बाहर चलते हैं, अंदर दिखाते हैं। चलिए दोस्तों। तो दोस्तों अंदर हम घुस चुके हैं और अंदर का कुछ इस तरह का व्यू। दोस्तों आप लोग वीडियो देख लिए अमनौर पार्क का व्यू, जो कि बहुत ही सुंदर देखने को लग रहा है दृश्य। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं, मस्त लग रहा है। अमनौर का पार्क है ये। दोस्तों आप लोग देख लिए अमनौर पार्क का वीडियो, कैसा लगा आप लोग वीडियो और कमेंट में आप ज़रूर बताएं। और ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि ऐसा ऐसा वीडियो हमारे चैनल पर आप लोगों को देखने को मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।